सर्दी जुकाम कॉफ एंड कोल्ड। सर्दी जुकाम छोटा सा नाम है लेकिन पस्त करके रख देता है। नाक से पानी, छींक, सिरदर्द, खांसी आदि से बुरा हाल हो जाता है। नाक बंद होने से सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। कभी कभी बुखार भी हो जाता है। अधिकतर मौसम परिवर्तन के समय ये तकलीफ सताती है। सर्दी के मौसम में इसके बैक्टीरिया और वायरस तेजी से फैलते हैं जो परेशानी का कारण बन जाते हैं। जिन लोगों की रोग प्रतिरोध शक्ति कम होती है उन्हें बार बार जुकाम हो जाता है। किसी किसी को एलर्जी के कारण भी जुकाम हो जाता है। डॉक्टर के पास जाने पर दी गई दवा से भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता। इसके कारणों को समझकर घरेलू नुस्खे का सेवन करने से निश्चित रूप से आराम मिलता है। सर्दी जुकाम के घरेलू नुस्खे कॉफ एंड कोल्ड घरेलू उपाय। कृपया ध्यान दें, किसी भी लाल अक्षर वाले शब्द पर क्लिक करके उसके बारे में विस्तार से जान सकते हैं। सर्दी जुकाम और हल्का बुखार होने पर 5 ऋण 6 तुलसी के पत्ते, 1 लौंग, 1 पीपल खरल में बारीक कूट पीस ले। इसे आधे कप पानी में मिलाकर पी लें। बाद में आधा गिलास पानी पी लें। सुबह शाम 2 बार 3 दिन लेने से आराम मिलता है। ठंडा पानी और ठंडी चीजें लेना बंद कर दे। 1 कप पानी में 5 ऋण 6 तुलसी की पत्तियां उबालकर दिन में 2-3 बार पीने से जुकाम में राहत मिलती है। 1 चम्मच शहद में 2 चुटकी काली मिर्च के पाउडर मिलाकर चाटें। इसे सुबह शाम लेने से गला साफ होता है तथा जुकाम में आराम मिलता है। गले में खराश या खांसी होने पर आधा चम्मच अदरक के रस में आधा चम्मच शहद मिलाकर लेने से बहुत आराम मिलता है। आधे ग्लास गर्म पानी में आधी चुटकी हल्दी, 1 चुटकी सेंधा नमक, 3-4 बूंद नींबू का रस डालकर दिन में 3-4 बार लेने से जुकाम में बहुत आराम मिलता है। 3-4 लौंग, क्लोव सेककर पीसकर गर्म दूध में डालकर सोते समय पीने से जुकाम व खांसी ठीक हो जाती है। 1 कप पानी में 1/4 चम्मच कसी हुई अदरक डालकर उबाल लें। इसे छानकर गुनगुना रहने पर 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। 1 कप पानी में 1 चम्मच मेथी दाना डालकर उबालें। छानकर गुनगुना रहने पर पिएं। चाहे तो थोड़ा शहद मिला लें। इसे सुबह शाम लेने से सर्दी जुकाम ठीक होते हैं।